आज आपको ऐसे ऐसे खिलौने दिखाऊंगा ना जो आपने देखे भी नहीं होंगे। आज सुबह सुबह रास्ते में मुझे ताजमहल का छोटा भाई दिख रहा। गोडाउन में मैं टाइम पे पहुंच तो गया था और आज जो रिटर्न आया हुआ था उसको सब रिपेयर वगैरह करके वापस से पैक करना था। जो टूल किट थी उसमें थोड़े बहुत सामान कम मिल रहे थे तो उसको टूल किट को मग देंगे साइड पे और दूसरे कोई खिलौना पकड़ेंगे। और ये था छोटे बच्चों का पियानो जो 3 से 4 साल के बच्चों, और मैं आपको सुनाता हूँ आवाज। दूसरी चीज है ये स्पीकर, ब्लूटूथ स्पीकर कहते हैं इसे, और एक साथ में माइक आता है जो आवाज वगैरह भी चेंज होता है। इधर मैं सुना नहीं सकता हूँ, फिर कभी आपको आवाज सुनाऊंगा। बहुत ही फनी आवाज आती है। पर ये लोगों ने देखो रेल बनाई है और इससे खेल रहे हैं छोटे बच्चे ये लोग के। और 5:30 बज चुके थे और मैं निकल गया था घर की ओर। पर रास्ते में गैरेज जा रहा था, दोस्त से मिला, पर दोस्त मुंह छुपा रहा है। क्यों छुपा रहा है कुछ नहीं पता, मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि ये मुंह क्यों छुपा रहा है। और मैं निकल रहा था घर, दोस्त ने बोला बाय। तो आज के दिन के लिए इतना ही, मिलते रहेंगे ऐसे मिनी ब्लॉग के साथ। अपना ख्याल रखना।